उड़ जा मकान के पीछे को। लेट जा लेट जा लेट जा लेट जा रेहान बहुत हाँ। देखो का है वो भी इसी होगा देख। गाड़ियों में छुपा हुआ है वो। ध्यान दे लगता वो निकले। अब निशाना बना वो किसी के में आएगा। वो वाले हाँ निशाना लगा के वहीं लगा के रख वहीं लगा के रख वो वहीं आएगा। इसके अलावा और फर्क कहीं नहीं जाएगा वो। आएगा तो वहीं आएगा ऊपर ही कर। उड़ा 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 शानदार। यार वहाँ बंदे हैं यार उसको उनको पक्का मिल रहा है बंदे हैं वहाँ बच्चा। पूरी टीम है उधर। सर्कल छोटा होकर ये बाहर निकलेंगे अपने आप। या फिर यार ये बाहर निकले एक को मार के खड़ा होके फटाफट उड़ा दिया सबको। गाड़ी ब्लास्ट कर दे। गाड़ी ब्लास्ट कर दे। उड़ा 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 उड़ा। इतना ऊपर काय बस देख ले इसमें। मेन पार्ट मत कर दे आप। ये मार मार मार। बस और 4 बंदे इसमें और 3 बंदे हर बना है। वहीं रहो। एक उड़ा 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 किसी में। यार उसको तूने जहाँ पर मारा उसका घासों की तरफ देख। जिसको तूने अभी मारा उसका घासों की तरफ देख। उड़ा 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 निकला। मार मार। बस उड़ जा उड़ना मत उड़ना मत उड़ना मत। 2 बंदे और है यहीं रहो। एक पे ही रहो। 2 बंदे और है। बस वहीं रह तुम मत लो। हाँ भाई। हाँ हाँ, ध्यान तो मत दीजिए आएंगे। वही देख एक गया गया अंदर ही गया। एक अंदर ही गया। बस तुम जीत गए। शानदार जीत गए। अब जीत गए। हाँ 6 किल के साथ।